हेलो गाइस, कैसे हैं सारे के सारे। मैं प्रखर आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं खलनायक टेक में। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक कीबोर्ड के बारे में जो कि गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड है, जेब्रोनिक्स की साइट से आता है। तो इस वीडियो में हम आपको उसकी अनबॉक्सिंग और रिव्यू करने वाले हैं एक जेब्रोनिक्स कीबोर्ड के बारे में। और हाँ, वीडियो शुरू करने से पहले अगर पहली बार आप हमारे चैनल पर आए हैं तो लाइक करें इस वीडियो को, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप ऐसे ही वीडियो के लेटेस्ट अपडेट्स मिस ना करें। ठीक है, तो चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं। और हाँ, हम इतनी मेहनत करके आपके लिए वीडियो लाते हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और लाइक कर दीजिएगा ये वीडियो को। और अगर आपको कोई क्वेरीज है, कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं। हम आपकी कमेंट का रिप्लाई जल्द से जल्द करेंगे। और जो पहले 1 घंटे में कमेंट करेगा उसका रिप्लाई सबसे पहले आएगा और बिल्कुल जस्ट रिप्लाई टाइम से आ जाएगा। तो चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ कि आप अपने पास कौन सा कीबोर्ड है, किसकी अनबॉक्सिंग कर रहे हैं। तो ये है, बहुत बड़ा सा बॉक्स आता है। जो इसकी पैकेजिंग थी वो बहुत बड़ी थी। चलिए अब इसे खोल के देखते हैं। ठीक है, यह जेब्रोनिक्स का गेमिंग मैकेनिकल कीबोर्ड। तो यहाँ क्या लिखा आता है, सामने आती है जेब मैक्स क्रोमा। ठीक है, इसमें लिखा है प्रीमियम मैकेनिकल कीबोर्ड। इस तरह की कुछ डिज़ाइन आती है। यहाँ देखो ये क्या लिखा है, 5 LED स्पीडी मोड, हैवी ड्यूटी है। और कहाँ है, थोड़े से फीचर्स दिए, इंटीग्रेटेड मल्टीमीडिया कीज़ आता है, गोल्डन प्लेटेड USB आती है, 4 ब्राइटनेस लेवल आते हैं, RGB LED आती है, ब्रेडेड केबल के साथ आता है और 18 LED मोड है। ठीक है, RGB कलर चेंज करने के लिए। और 104 की और विंडो की डिसेबल अनेबल का फंक्शन भी आता है। ठीक है, बर्थ रेस्ट भी आता है। ठीक है, मतलब कि ये है जो कि बर्थ रेस्ट ये है अपने हाथ वगैरह रखने के लिए। ठीक है, इस साइड में कुछ नहीं, ब्रांडिंग दी हुई है। साइड में जेब्रोनिक्स की फिर से ब्रांडिंग है। इस साइड ये कोड है, ये अपने पकड़ने के लिए है, कैरी करने के लिए इस तरह से। ठीक है, बस तो फाइनली थोड़ा सा बैक साइड में और दिखा दें। वही सब फीचर्स जो आगे थे आपको वही सब बैक साइड में दिख जाते हैं देखने को। यहाँ इसकी प्राइसिंग दी है 9,999 रुपीज़। ठीक है, बट अपन ने ये 5,499 में परचेज़ किया हुआ है। ठीक है, क्योंकि ऑफ़र और सेल के टाइम पे था। तो चलिए अब इसे फाइनली अनबॉक्स कर लेते हैं। ठीक है, तो आपको कुछ नहीं, इसे कट करना है और ऐसे यहाँ से ओपन कर लेना है। ठीक है, सिंपली देखिए ये फिर अपना ओपन हो चुका है। इस तरह से कुछ पैकिंग आती है, आप देख पा रहे होंगे। ठीक है, ये अपना कीबोर्ड है, कुछ डॉक्यूमेंटेशन निकलता है इसमें, वो सब मैंने साइड में कर दिया है ऑलरेडी। ठीक है, इसे ये है क्या, की रिमूवर। इससे अपन अपनी की रिमूव कर सकते हैं, की लगा सकते हैं। ठीक है, ये मैं आपको केबल वगैरह दिखा देता हूँ। ये सब तरह की साइड में, बाकी मैं आपको दिखा देता हूँ। ठीक है, तो ये है मेन क्या अपनी, देखो आपको जो मैं बोल रहा था गोल्डन केबल के साथ आता है। ये बहुत ही मोटी और बहुत ही अच्छी केबल है। ठीक है, ब्रेडेड केबल के साथ आता है, बहुत अच्छी लेंथ भी लंबी है, करीब 1.5 मीटर के आसपास होती है। ये कवर आता है सिंपली, ये देखिए इसका बेड रेस्ट है, बहुत ही मजबूत और बहुत ही प्रीमियम क्वालिटी के साथ आता है। ठीक है, आप देख पा रहे होंगे। यहाँ से ये अपनी हाइट एडजस्ट करने के लिए ये रबर की ग्रिप दी हुई है। 1 2 करीब 5 ग्रिप हैं, 1 2 3 4 5 ग्रिप दी हुई है। ठीक है, यहाँ से ये कर सकते हैं। और ये भी है कि आपकी केबल मुड़े ना, टूटे ना। तो मैं जैसा कि आपको बता रहा था, ठीक है, ये इसके कीज़ आते हैं। ठीक है, मैकेनिकल कीबोर्ड है तो यहाँ स्पेस होता है। आपको मैं की चला के बता देता हूँ, बहुत मज़ा आने वाला है। ऐसे रख के देख पा रहे होंगे आप। चलिए मैं आपको इसका साउंड सुना देता हूँ। सुन पा रहे होंगे आप साउंड। ठीक है, बहुत ही अच्छी लेंथ के साथ आते हैं। ये की स्पेस भी अच्छा है, रेस्ट भी अच्छा है। और साथ में ये भी है जो मैं आपको पहले बता रहा था कि आपकी केबल अगर आपको यहाँ साइड से करना है तो आप ऐसे करके ऐसे यहाँ से साइड से भी लगा सकते हैं केबल को। ठीक है, ऐसे करके यहाँ से, मतलब ये साइड में दिए हुए हैं कि आपकी केबल मुड़ेगी नहीं, टूटेगी नहीं, ऐसे करके। ठीक है, ऐसे करके ऐसे, ये देखो ये, अब आपकी केबल मुड़ेगी टूटेगी नहीं कहीं से, जिस साइड से आपको जैसे करना है। चलिए अब इसे कनेक्ट करते हैं। तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर वीडियो अच्छी लगी है तो। इसे कनेक्ट करके आपको चला के भी बताते हैं। ठीक है,
देखिए तो फाइनली ये क्या है, मैंने कनेक्ट कर लिया है। ठीक है, आप इसका साउंड सुन पा रहे होंगे। और देखो इसके यहाँ पे जो अपना हाथ रखने के लिए ना बेड रेस्ट दिया हुआ है, ब्रेथ रेस्ट, उसमें भी अपने को क्या है RGB लाइटिंग मिल जाती है। लाइटिंग देख रहे हो किस तरह से शाइन कर रही है। बहुत ही ज़बरदस्त कीबोर्ड है गेमिंग और सेटअप के लिए। ठीक है, जो अपना नया सेटअप वगैरह कुछ बना रहा है ना उसके लिए। ठीक है, देख पा रहे होंगे आप किस तरह से की स्टॉक्स वगैरह बहुत ही अच्छा है। ये जबरदस्त का मस्त कीबोर्ड दिया हुआ है। ठीक है, अब इसकी मैं आपको RGB चेंज करके बता देता हूँ। इससे आपकी लाइट बढ़ेगी, ब्राइटनेस बढ़ती घटती है। ये देखिए ब्राइटनेस बढ़ घट गई है। ठीक है, ये बढ़ रही है, ये घट रही है। इससे आप बढ़ा देते हैं, इससे आपके कलर चेंज होते हैं, कलर मूड। जैसे कि ये देखिए, ये जो पेज अप पेज डाउन वाले बटन होते हैं इन 6 में कंट्रोल होता है लाइट का। ठीक है, RGB का देखिए। और एक पे 3 है, पर की पे 3 आप चेंज कर सकते हैं। ये दूसरा है, ये तीसरा है, ये पहला है, ये चौथा, ये पांचवा, ये छठवां, ये सातवां। इस तरह से चलेगा। इसका आप कलर यहाँ से चेंज करना है, ये कलर चेंज कर दिया। ये देखिए इस तरह से चलेगा। ये 9वां, ये देखिए ये 10 वाला है, 10 पॉइंट। इसका भी आप कलर चेंज कर सकते हैं, ऑल रेड कर सकते हैं। इससे आप बैक कोई भी कलर बदल सकते हैं। ठीक है, जैसे कि ये गोल्डन कर दिया है मैंने। इससे आप लाइट बंद डाउन, ये देखिए इस पर ही नॉर्मल कलर है, ऐसे रहेगा मतलब इस तरह से। तो ये मैंने आपको RGB के बारे में दिखा दिया है। ठीक है, तो ये बहुत ही अच्छा और बहुत ही बेहतरीन कीबोर्ड हो सकता है। अगर आपके लिए, आपको अपने सेटअप के लिए और गेमिंग वगैरह के लिए चाहिए तो बहुत ही बेहतरीन कीबोर्ड हो सकता है। ठीक है, तो आप इसे बाय कर सकते हैं। ये अमेज़ॉन और फ्लिपकार्ट दोनों पे अवेलेबल है। 5000 रुपये के आसपास जनरली इसकी प्राइस चलती है। आपको ये 5000 के नीचे भी मिल सकता है, 5000 के आसपास ही भी मिल सकता है। ऑफर्स लगाओगे या ऑफर्स के टाइम लोगे तो आपको 5000 से नीचे भी मिल सकता है। कई बार 5000 के नीचे भी मैंने इसे देखा है। ठीक है, तो बस कैसी लगी आपको वीडियो, कैसा लगा कीबोर्ड? अच्छी वीडियो इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद। और अगर हाँ वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, इस वीडियो को सब्सक्राइब कर लें हमारे चैनल को, और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप ऐसी वीडियो की लेटेस्ट अपडेट्स मिस ना करें। और आपको किसी टॉपिक पर वीडियो चाहिए, कोई भी कमेंट है, कोई भी क्वेरीज है, कोई भी क्वेश्चन है, तो वो आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं, लिख दो। ठीक है, तो आज की वीडियो इतना ही। थैंक यू फॉर वॉचिंग। जय हिंद।